बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ होम रेमेडी की कहवे की रेसिपी शेयर करूंगी। ये मैजिकली ड्रिंक है जो आपके छाती में जमे बलगम, सूखी खांसी और गले में दर्द के साथ साथ बुखार का हो जाना, जिस्म का दर्द, सर का दर्द, इन सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए परफेक्ट कहवा है। तो इसको रेडी करने के लिए यहाँ पर हमें चंद एक चीज़ों की ज़रूरत है, जिसमें अदरक का छोटा सा पीस, चंद एक आपने जो है काली मिर्च के साबुत दाने ले लेने हैं, लौंग ले लेनी है, सब्ज़ इलायची लेनी है और दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा ले लेना है। और इन सब चीज़ों को आपने दरदरा सा पीस लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने जो है इन सब चीज़ों को दरदरा सा पीस लिया है। और एक देचकी में मैंने 2 कप पानी ऐड किया है और इसमें 1 टीस्पून अजवाइन ऐड करेंगे और सूखा धनिया, और इसके साथ ही आपने थोड़ा सा इसमें गुड़ ऐड कर देना है। इन सब चीज़ों से जो है छाती में जमे बलगम, पुरानी से पुरानी जो भी खांसी है, सिर्फ 1 कप कहवे से पीने से आपकी इंशाल्लाह ये सब तकलीफ़ दूर हो जाएगी। तो यहाँ पर आपने पानी को बॉयल आने के बाद जो उन चीज़ों को हमने दरदरा सा पीस लिया था वो आपने 1 टीस्पून इसमें ऐड करनी है और इसको आपने यहाँ पर 1 से 2 मिनट तक के लिए उबाल लेना है। तो यहाँ पर बॉयल आने के साथ साथ आप मेरी वीडियो का लिंक अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पर हमारा जो है 2 मिनट के अंदर जो है ये मैजिकली ड्रिंक तैयार हो चुकी है। इसको पी लेने से आपका जो है सब दर्द, आपका छाती में जमा बलगम इंशाल्लाह दूर हो जाएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई और बेस्ट रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।